हेलो फ्रेंड्स, क्यू फॉर क्विज के डेली एग्जाम क्विज में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं जो कि आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम की दृष्टि से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। हर क्वेश्चन के बाद आपको आंसर बताने के लिए मिलेंगे 5 सेकंड का समय। चलिए तो देखते हैं आज का अपना पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश का संविधान अलिखित है? आंसर है ऑप्शन बी, यूके। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारतीय पुनर्जागरण का जनक किसे माना जाता है? आंसर है ऑप्शन ए, राजा राममोहन राय। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से अकबर का प्रसिद्ध राजस्व मंत्री कौन था? आंसर है ऑप्शन डी, टोडरमल। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, एलोरा में कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? आंसर है ऑप्शन सी, कृष्ण प्रथम। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, दो नदियों के बीच उपजाऊ भूमि को क्या कहा जाता है? आंसर है ऑप्शन डी, दोआब। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है? आंसर है ऑप्शन बी, सहारा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, चालक का प्रतिरोध किससे बढ़ जाता है? आंसर है ऑप्शन डी, सभी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विद्युत का चालक है? आंसर है ऑप्शन सी, लवणीय जल। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त उत्कृष्ट गैस है? आंसर है ऑप्शन बी, रेडॉन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? आंसर है ऑप्शन बी, वाशिंगटन डीसी में। तो अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जैसे आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए।